अगर आप सिर्फ ब्यूटी देखना नहीं चाहते बल्कि उसे जीना चाहते हैं तो फिर कश्मीर आइए। शांत डल झील से जहां शिकारा राइड आपको राजा महाराजा जैसा फील कराते हैं, लेकर ब्रेथ टेकिंग मुगल गार्डन्स जैसे शालीमार बाग और निशत बाग तक। सोचो, पहलगाम में हरे भरे मेडोज में ट्रैकिंग कर रहे हो या गुलमार्ग की बर्फीली ढलानों पर स्कीइंग। ये तो बस शुरुआत है कश्मीर के जादू की। हमारे साथ इस इनक्रेडिबल जर्नी पर चलो और कश्मीर का मैजिक खोजो। वाइब्रेंट स्ट्रीट लाइफ से लेकर अनफॉरगेटेबल खाने तक और ट्रेडिशनल क्राफ्ट्स जो अपनी कहानियां खुद बयान करती हैं। एक्सप्लोर करने के लिए तैयार हो? लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करो कश्मीर के और एडवेंचर्स के लिए।